सोचो एक ऐसा जंगल जो इतना बड़ा है कि पूरी दुनिया की 20% ऑक्सीजन वहीं से आती है। ये है अमेज़न जंगल, जहाँ हर पेड़, हर आवाज एक कहानी छुपाए बैठा है। फैक्ट नंबर 1, अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है, जहाँ से पूरी जमीन को सांस मिलती है लिटरली। यहाँ से दुनिया की 20% ऑक्सीजन बनती है। फैक्ट नंबर 2, ये जंगल 9 मुल्कों में फैला हुआ है। इमेजिन एक जंगल जो पूरा कॉन्टिनेंट कवर करता हो। फैक्ट नंबर 3, एक छोटे से एरिया में ही 40,000 से ज्यादा पौधे और हजारों प्राणी मिलते हैं, यानी हर एक पेड़ के पीछे एक नई दुनिया। फैक्ट नंबर 4, अमेज़न के बीच से एक नदी बह रही है, अमेज़न रिवर, जो दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर रिवर सिस्टम है। फैक्ट नंबर 5, यहाँ अभी भी ऐसे लोग रहते हैं जिन्हें दुनिया ने कभी देखा तक नहीं, जो अपनी जिंदगी जंगल के नियमों पे जीते हैं। अमेज़न सिर्फ जंगल नहीं, ये एक जीता जागता प्लेनेट है। अगर आपको नेचर के ये सीक्रेट्स पसंद आए हो तो कमेंट करो जंगल इज मैजिक, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।